जब अपनी पृथ्वी पर पानी था ही नहीं तो पहली बार बारिश कैसे हुई? दरअसल आज से 450 करोड़ साल पहले जब अर्थ का फॉर्मेशन हुआ तब वो बहुत ज्यादा हॉट थी और उस समय एस्टेरॉइड और कॉमेट्स लगातार अर्थ पर बमबारी कर रहे थे, जिनमें से कुछ में पानी था जो धरती पर आ गया और इधर धरती पर बड़े बड़े ज्वालामुखी फटने के कारण मिनरल्स में ट्रैप पानी भी भाप बन रहा था। अब क्योंकि जवानी के चलते पृथ्वी वैसे ही गर्म थी, इसीलिए पानी इवापोरेट होकर एटमॉस्फेयर में जमा होने लगा। फिर सालों बाद जब पृथ्वी ठंडी हुई तो वाटर वेपर कंडेंस होकर बादल में बदल गए और बरस गए और इस तरह धरती पर पहली बरसात हुई जो लाखों सालों